हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है बाइक एडवाइस। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों ये अपाचे RTR 180 का साइलेंसर है। दोस्तों इस पर हम पेंट कराएंगे क्योंकि दोस्तों इसके ऊपर जंग लग चुकी है। तो दोस्तों इस जंग को हटाने के लिए हमें सबसे पहले इसके ऊपर रेगमाल लगाना है। रेगमाल लगाने के बाद ही इसके ऊपर हम पेंट कराएंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है प्लीज़ इसे लाइक शेयर जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं।